था लंग्स प्लस शोल्डर। वैसे तो ये बहुत सारी चीज़ों के लिए देते हैं, लेकिन एक खास जगह ये बहुत अच्छा काम करता है और वो है हिकअप्स, हिचकी। हिचकी में बहुत शानदार इसका रिस्पॉन्स है। इस पॉइंट के द्वारा एक मरीज मेरे पास आया था बिहार आरा में, शिक्षा विभाग के अफसर थे। उनको सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस था और 25 सालों से उनकी हिचकी नहीं बंद होती थी। सोए में कम हो जाता था, लेकिन सोए में भी आता था, लेकिन हाँ ड्यूरेशन कम हो जाता था 15-20 मिनट में एक बार। मुझे 7 दिन लगे थे उनकी हिचकी बंद करने में। कुछ और भी पॉइंट दिए थे मैंने, उसके साथ ये पॉइंट भी दिया था। तो इसको देने का तरीका बता देता हूँ, आप थोड़ा नजदीक आ जाओ। ये जो कॉलर बोन है, दोनों तरफ कॉलर बोन होता है ना, कॉलर बोन से ठीक नीचे वाला, कॉलर बोन के ऊपर नहीं या उसके अंदर नहीं, कॉलर बोन के नीचे हमारा लंग्स जो होता है ऐसे करके ऐसे होता है। तो लंग्स का ऊपर वाला जो लास्ट वाला एरिया है वहाँ पे हमें प्रेशर देना है। आप पैर से भी दे सकते हो, हाथ के दोनों अंगूठे से कुछ सेकंड के लिए प्रेशर देके फिर तुरंत यहाँ पे कंधों के पास 6 सेकंड के लिए। तो ये हो गया LUSG। जितनी बार लिखा रहेगा उतनी बार देना है। यहाँ एक बार प्रेस करके कंधा 6 सेकंड के लिए प्रेस कर दिए तो 1 काउंटिंग होगा। सर हिचकी क्या होता है और ढाऊ वो डकार है। इसके लिए भी काम करेगा? नहीं।